पकड़िए। गोप्रो में वीडियो बन रहा, पता लग जाएगा आप बैठे कि नहीं बैठे। रन किया कि बैठे। नीचे करो, हाथ नीचे करो, नॉर्मल। ये ऐसे रहेगा। ऐसे ही रखो इसे, आगे जाके वीडियो बनाना आपको। ऐसे ठीक है, अभी टेक ऑफ। ठीक है, नीचे थोड़ा, हाँ नीचे डाल। डर लग रहा है? बस अब पकड़ पा, डरो मत बस। चलो चलो ओ मम्मा, ले जा। ओ मम्मा, कैसा लगा मैम? डर लग रहा है? अब कैसा लग रहा है? अब ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है।
कैसा लग रहा मैम? एंजॉय एंजॉय ना मैम? एंजॉय कर रहे नहीं कर रहे? कर रहे ना? पकड़िए। चुपचाप है मैम? आवाज दे रहा आप जैसे कि सुन ही नहीं रहे। लैंडिंग में पैर ऊपर ओके मैम? ज़्यादा ऊपर नहीं, अब नीचे आना है, पहले बोल देना था मैम। ज़्यादा ऊपर नहीं, पैर ऊपर, ज़्यादा ऊपर नहीं। पैर ऊपर, पैर ऊपर नहीं पहुंचेगा वहां तक कह रहा। और पहले आवाज लगा देना था तब लाना था यहाँ।